कौन सी बीमारी में क्या खाएं जिससे हम जल्दी ठीक हो जाएं, ये विचार हम सबके मन में आता है। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। तो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग देख रहे हैं PCMB आर्टिज यूट्यूब चैनल। तो नंबर 1 पे आती है टीबी, इसमें हमें अंगूर खाना चाहिए। नंबर दूसरे पे आता है बवासीर, इस बीमारी में हमें अमरूद ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए। नंबर तीसरे पे आता है डायबिटीज़ में हमें जामुन का सेवन करना चाहिए। नंबर 4 पे आता है लीवर की बीमारी में हमें अधिक से अधिक सेब खाना चाहिए। और नंबर 5 पे आती है सूखी खांसी में हमें खजूर का सबसे ज़्यादा सेवन करना चाहिए। और नंबर 6 पे आती है गिरते बालों, अगर हमारे बाल ज़्यादा गिर रहे हैं तो इसमें हमें तिल का सेवन करना चाहिए। अगर इन बीमारियों में आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपको उस बीमारी से निपटने में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा।